दोस्तों, ये है धारागिरी जाने वाली रोड। यहाँ से जंगल के बीच पूरे 5 मिनट ट्रेक करने के बाद लैंडस्केप चेंज होकर कुछ ऐसा दिखता है। अगर आपके भी सपने को सफर में बदलना है तो फॉलो कीजिए सपनों का सफर को, और ऐसे ही हिडन जेम को जानने के लिए ड्रॉप रॉक्स को फॉलो करें।